अंडरस्टैंड एवरी थिंग दैट इज गोइंग टू चेंज. वॉट विल बी द फॉर्मेट? फॉर्मेट बहुत अच्छा है. वी विल टॉक अबाउट द एसेंशियल स्किल्स. आई विल गिव यू सम लाइव एग्जाम्पल्स. आई विल शो यू द रिक्रूटमेंट थिंग्स ऑफ ग्रेट कंपनीज. आई विल ऑल्सो डिस्कस सम यूपीएससी क्वेश्चंस सो दैट यू गेट अ कंप्लीट पिक्चर. बट बिफोर आई स्टार्ट आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट एवरी वन, प्लीज बी हियर विथ एन एटीट्यूड ऑफ लर्निंग एंड अ विलिंगनेस टू चेंज. सो आई स्टार्ट विथ अ प्रोवर्ब फ्रॉम हेराक्लिटस. हेराक्लिटस वॉज अ ग्रेट फिलोसोफर ऑफ ग्रीस एंड ही सेड, which is still relevant today, that there is nothing permanent except change. इसे यू भी कहते हैं कि चेंज इज द ओनली कॉन्स्टेंट. नाउ इसमें आप पैराडॉक्स देखिए कैसे है. चेंज इज द ओनली कॉन्स्टेंट. एंड एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है चेंज के बारे में, द चेंज इज इनएविटेबल. वी कैन नॉट अवॉइड चेंज, बट वी कैन ओनली प्रिपेयर. And we should prepare for the change. We should prepare ourselves. We should prepare our organization. We should prepare our future generations. And today, in this webinar, we try to be a kind of leader who guide people through change for better. And we want that those people who are attending today's webinar, they must choose out of possibility. And they must not choose out of fear or scarcity. We want you to choose out of possibility. Now to build a context, in which direction are we going? This is an author. You might have read his book, Sapiens and Homo Deus. His name is Yuval Noah Harari. And he is considered as a futurist, future historian, कहते हैं इनको. ये भी एक paradox है कि future की history he can write. Because he has analyzed so much data. So he was invited by Google Corporation to deliver a talk. And there he delivered a beautiful talk, which is called as 21 Lessons for 21st Century. And later on again, this talk was converted into a beautiful book. So from that book, I quote, because Google has given him a title, is author ko ek title diya hai Google ne, that he is a man who is capable of predicting the future. So if I start from his book, this is the first line. He says that a person who is born today will be 30 something in 2050. And if all goes well, agar sab kuch theek raha, that baby will still be around in 2100. So imagine kariye, 2020 chal raha hai. If you have 80 years left in your life, then you will be in 2100, means you will be an active citizen of 22nd century. Active citizen of 22nd century. So 21st century, ye word dhire dhire ja raha hai, and the remaining part of 21st century and 22nd century will be dominated by machines. So he asked one question, what should we teach that baby that will help him or her survive and flourish in the world of 2025 or of the 22nd century? ऐसी कौन सी चीज है दैट वी कैन टीच दिस पीपल दैट कैन मेक देम सर्वाइव एंड रिमेन रेलिवेंट टू द इकोनॉमी ऑफ 21st एंड द 22nd सेंचुरी. सो ही गोज ऑन एंड दिस इज व्हाट ही हैज सेड. व्हाइल आई रीड सम पॉइंट्स फ्रॉम हिज बुक, यू कैन सी दिस विजुअल. ही सेज दैट द 22nd सेंचुरी एंड द रिमेनिंग पार्ट ऑफ 21st सेंचुरी स्टार्टिंग नाउ विल बी डोमिनेटेड बाय मशीन्स, द लाइक वंस यू आर सीइंग ऑन योर स्क्रीन. यू कैन सी अ किलर व्हेल. But this killer whale is artificial, this is automated, and this killer whale can swim with the original whales. So this kind of machines will dominate, he says. This is an original footage, how this machine will be. And then he says that in 2030, a chef having 2 million subscribers on YouTube will be the richest person on earth. Kyun? Wo chef apne ghar mein, haathon mein sensor pehen ke khana banayega. He will wear the sensors in his hand and he will start cooking the food. And in the elite electronic kitchens, these hanging arms will replicate the dish. Jaisa jaisa wo chef apne ghar pe karega, waisa waisa is futuristic kitchen mein ye robotronic arms theek waisa hi khana apne ghar pe banaye.
सो अ शेफ हैविंग 2 मिलियन सब्सक्राइबर में बिकम द रिचेस्ट पर्सन ऑन अर्थ। देखिए ये शेफ ने अपने हाथ में सेंसर पहना हुआ है, वो जैसा अपने घर में कर रहा है थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर अवे द मशीन इज डूइंग द सेम प्रोसेस। लेकिन इस रोबोट्रॉनिक आर्म्स का सिर्फ इतना काम नहीं है, इवन अ ग्रेट सर्जन विल परफॉर्म सर्जरी ऑन पेशेंट एंड दैट सर्जरी विल बी रिप्लीकेटेड बाय दीज आर्म्स ऑन एक्चुअल पेशेंट थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर अवे। तो यू कैन सिंपली इमेजिन कनेक्टिविटी विल नॉट बी एन इश्यू आफ्टर 5G विल कम। व्हेन 5G विल कम कनेक्टिविटी विल बी देयर। तो ये क्वेश्चन है कि व्हाट शुड वी टीच आर स्टूडेंट्स दैट विल हेल्प देम टू सर्वाइव और फ्लरिश इन द वर्ल्ड ऑफ 2025 और दिस रिमेनिंग पार्ट ऑफ 21st एंड द कमिंग 22nd सेंचुरी। अनफॉर्चुनेटली ही सेज नोबडी नोज How the world will look in 2025, not to speak of 2050. हमें पता ही नहीं है world कैसे दिखेगा। What will people do for a living? लोग अपनी living के लिए क्या करेंगे? How will the armies operate? How will the bureaucracies function? हमें कुछ भी नहीं पता है आने वाले जमाने के बारे में। But the most important change will come in human body. Human body itself will change. आपके सामने artificial fish आप देख रहे हो। ह्यूमन बॉडी चेंज हो जाएगी बिकॉज ऑफ बायो इंजीनियरिंग एंड ह्यूमन बॉडी विल चेंज कम्प्लीटली बिकॉज ऑफ जीनोम मैपिंग और बहुत थोड़े दिनों के अंदर ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस आ जाएगा। ये जो डॉग आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है दिस डॉग कैन रिप्लीकेट एवरी फंक्शन ऑफ एन ओरिजिनल डॉग प्लस ही इज मोर लॉयल देन द ओरिजिनल डॉग। तो इसके मेकर से पूछा गया कि एक मशीन असली डॉग से ज्यादा लॉयल कैसे हो सकती है। तो उन्होंने बताया कि ऐसे हो सकती है बिकॉज दिस मशीन कैन रिमेम्बर योर बर्थडे, इट कैन रिमेम्बर द बर्थडे ऑफ योर लव्ड वंस, इट कैन हेल्प योर किड्स इन होमवर्क। सो इस तरह की मशीन्स अगर सामने आने वाली है देन हाउ विल वी सर्वाइव इफ वी डोंट चेंज द वे वी एजुकेट आवरसेल्व्स। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है इस बुक में लिखी हुई विच इज स्केरी एज वेल एज ब्यूटिफुल। तो स्केरी ऐसे है कि Whatever we are learning today will become irrelevant. आने वाले जमाने में it will become irrelevant. जैसे हम आज courses कर रहे हैं और अगर हमने आज नहीं किए so this will be the courses of future where robots will teach robots the upgradation, the aerobics. ऐसी classes होंगी कि upgrade your robo. Can you imagine? And all these machines are filled with intelligence, इनको intelligence के साथ भरा जा रहा है, artificial intelligence है, machine learning है, इनके algorithms को और अच्छा बनाया जा रहा है, and at the same time हम अपने बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं, हम अपने graduation के साथ क्या कर रहे हैं, we are cramming information, and very soon our students they will complain, जैसा कि आज complain करते हैं graduation के students, they complain. That so much information is available that we find it very hard to focus. हमारी विकिपीडिया में information है, YouTube में information है, Facebook में information है, हमारे news में, Twitter में, everywhere so much of information that we find it very hard to focus. तो in such a world हमें किस चीज की जरूरत पड़ेगी? इसका answer है कि हमें पड़ेगी जरूरत सबसे ज्यादा पहली The ability to differentiate between what is important and what is not important. Can you see on your screen? इसे biomimicry कहते हैं, जहां पर हम सारे organisms को copy कर रहे हैं. Biomimicry is when we copy the biology. यहाँ बैठ जाओ. Biomimicry means when we copy the biology. और biology को copy करके we are making like this. So the first education that you must learn is to differentiate between what is important and what is not important. Second is the most important thing that you must do is to combine all these bits and bytes of information into a complete and holistic picture of the world. ये machines भी ऐसे ही करने की कोशिश कर रही है to combine the bits and bytes of information into complete and holistic picture of the world. And there are many schools, आपने एडवर्टाइजमेंट में देखा होगा वो कह रहे हैं कि we will teach you C++, we will teach you artificial intelligence, we will teach you Mandarin, Chinese language.
But if we make you learn this C++ and Mandarin only to discover that by 2030, the machines can code software far better than the humans. इंसानों से बहुत अच्छी प्रोग्रामिंग मशीन्स करने लगेगी. एंड वी विल डिस्कवर इन 2030 दैट गूगल ट्रांसलेट ऐप, एक ऐप आएगा फ्री प्ले स्टोर में, विच कैन स्पीक बेटर चाइनीज, बेटर कैंटोनीज, बेटर हक्का लैंग्वेज. कैन यू सी दिस इज अ रोबोट? इट्स एन ओरिजिनल फुटेज फ्रॉम अ टेड टॉक जहां पर एक रोबोट इज कॉपिंग हाउ टू फ्लाई लाइक अ बर्ड. सो वॉट शुड वी टीच एंड हाउ शैल वी प्रिपेयर? कैन यू सी एंट्स आर नाउ गेटिंग कॉपीड, एंट कॉपी हो गए हैं. एंड इफ यू आर रियली रियली अ वेरी पॉपुलर पर्सन, इफ यू आर अ वेरी बिग प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ऑफ सम, आपके गार्डन में ये मिल जाएंगे स्पाइंग ऑन यू. यू कैन सिंपली इमेजिन वॉट काइंड ऑफ वर्ल्ड वी आर अबाउट टू फेस, एंड दिस थिंग्स विल बिकम पार्ट एंड पार्सल ऑफ आर लाइफ. इतना ही नहीं, दे कैन डू द बटरफ्लाई हैज बीन कॉपीड. दीज आर द बटरफ्लाईज इन अ शॉपिंग मॉल जिसको देखने कस्टमर्स आते हैं एंड द सेल्स दे गेट इंक्रीज है. In a similar way, we have seen a robot which is capable of flying like a bird, and this is dragonfly or grasshopper jaisa cheez hai ye, and it is also artificial, and moreover it is 100 times larger than the original dragonfly. Can you imagine? So what should we learn? How should we prepare? Aur ye machines bas ab aane wali hain. Kangaroo tak ko copy kar liya gaya hai machines mein. And all these machines are learning by themselves, where at the same time the human beings, they are cramming so much information in them. So this brings us to a very important line that he said, we don't know how the armies will function. तो आप में से कई लोगों का एक बहुत बड़ा सपना होगा to join the air force. Air force में this is how the planes will be. This is a Boeing plane, pilotless. Just like a driverless car, it will be a pilotless vehicle and it will fly in the sky. Ye sky mein fly karega and it will be more efficient than the original Air Force which requires a pilot to fly it. Abhi ye wala video to aapne dekha, lekin aapko jo main ab left hand side pe dikha raha hun, that is more important. This is an F-16 plane. F-16 plane mein aap dekhoge, pilot is sitting, but pilot is sitting only to check the checks. And once the checks are checked, pilot will come out. Can you imagine? The pilot will come out and the plane will be ready to fly without pilot. Wo bina pilot ke udega aasmanon mein. And the plane will just simply take off without pilot. And here is a horrible thing about this video. Is video mein ek darane wali baat hai bahut. Wo kya hai? It's a footage of 2016. Aaj se 4 saal pehle ka video hai. So you can simply imagine, today our parents, they tell us not to play video games so much. Kya pata ho, future mein, the Indian Air Force or any Air Force may give an advertisement that all people who are very great at playing PlayStation 3 and flying F-16 in their PlayStation, they are invited to join the Air Force. This is the future, bachcho. Future is where every human job that we can replicate will be taken up by the machines. तो आज का ये जो वेबिनार है, Academy of Life and Futuristic Sciences, ये बहुत इम्पोर्टेंट वेबिनार है. यहाँ बोला हुआ हर वर्ड बहुत इम्पोर्टेंट है. I want you to sit with a pen and paper. और बहुत सारी चीजें जो मैं बताऊंगा, you will have to note it. And from today itself, आज से जो आप पढ़ाई करोगे, you have to change your education in accordance with what guidance I am about to give you. So can we proceed forward? In his book, he gives solution very small. And today we will have an elaborate solution. He says, so what should we teaching? Hame kya padhana chahiye? So he says, first is the many scientists and pedagogical experts, they argue that the school should switch to teaching the 4 C's. Ye 4 C's padhana chahiye. आपको नोट करना चाहिए इन चीजों को. क्रिटिकल थिंकिंग, कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन एंड क्रिएटिविटी. ये 4 C's विल इनेबल अस टू सर्वाइव. कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन, क्रिटिकल थिंकिंग एंड क्रिएटिविटी.
एट द सेम टाइम द स्कूल शुड डाउन प्ले द टेक्निकल स्किल्स, क्योंकि कुछ भी ऐसा नहीं है टेक्निकल दैट द मशीन्स कांट डू, एंड मशीन्स आर रिप्लेसिंग ह्यूमन बींग्स, इसका एक बहुत बड़ा एविडेंस है. आप में से जिस लोगों ने इंजीनियरिंग का मन बनाया है, गो फॉर IITs और गो फॉर सम रीजनल NITs. किसी प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज से इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि देर आर नो जॉब्स. 2.7 लाख, 2,70,000 इंजीनियरिंग सीट्स हैव गॉन वैकेंट दिस ईयर, क्योंकि इंजीनियरिंग करके किसी भी तरह का जॉब नहीं मिल रहा है. तो आप गूगल करके देखिए, उस पर सिर्फ लिखना पड़ेगा इंजीनियरिंग सीट्स वैकेंट, एंड इट विल शो यू द हॉरिबल रियलिटी ऑफ द जॉब मार्केट व्हेन इट कम्स टू टेक्निकल स्किल्स. So schools should downplay the technical skills and emphasize more on general purpose life skills. Most important, ability to deal with change. हमें अपने बच्चों को पढ़ाना होगा how they deal with change, how to learn new things, and to preserve your mental balance in unfamiliar situations. जो unfamiliar situations है उसमें हम कैसे अपना mental balance को preserve करें. This brings us सबसे important चीज, we will need to teach our children how to reinvent yourself again and again. आप इसको एक बार आंख बंद करके सुनिए, how to reinvent yourself again and again. तो आज हमारी पोजीशन बिल्कुल जस्ट लाइक दिस पीपल हु आर सिटिंग ऑन द राफ्ट, बिल्कुल ऐसी है. दे कैन सी द टर्बुलेंट वाटर्स अहेड एंड दे नो, ऑल ऑफ देम दे नो दैट देयर इज अ वाटरफॉल डाउन अक्रॉस द वैली. So, उन्हें पता है कि थोड़ी देर में वॉटरफॉल आने वाला है, एंड इफ दे डोंट डू एनीथिंग नाउ देयर एंटायर जनरेशन एंटायर फ्यूचर ऑर्गेनाइजेशन दे देमसेल्फ में प्लंज इनटू दैट वॉटरफॉल. बस हमारी पोजीशन आज ऐसे ही है. इन ऑर्डर टू सॉल्व दिस क्राइसिस टूडे वी हैव ऑर्गेनाइज दिस वेबिनार. इफ वी अंडरस्टैंड दिस चेंज, अगर हम इस चेंज को अच्छी तरह से समझ ले, देन वी कैन मेक पॉजिटिव चेंज और वी कैन मेक द चेंज पॉजिटिव. मैं आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, व्हाइल यू सिट हियर, बी एन ओपन हार्ट पर्सन टुडे हु इज विलिंग टू लर्न एंड विलिंग टू चेंज. सेकंड, चेंज इज अनप्रेडिक्टेबल. हमने अपने देखने में सबसे अच्छी रिसर्च की है, बट स्टिल द थिंग्स कैन गो फार्दर देन व्हाट वी आर अबाउट टू सजेस्ट. इसलिए टुडे इट्सेल्फ यू विल हैव टू स्टार्ट चेंजिंग योर लाइफ. सो For the sake of clarity, solutions को हम तीन headings में divide कर सकते हैं. The three spheres of change we can bring. सबसे पहले what's changing, what's unchanging, and what needs changing. If we see these three spheres of life, इसका मतलब है what is going to change, what is not going to change, and what needs changing. And the most important thing that needs to be changed is, now we are entering in an era where the machines are learning for themselves. So, हमें भी खुद पढ़ना होगा, खुद सीखना होगा, and a new pedagogy has to be invented, which is called a self-teaching or self-learning. Self-teaching or self-learning, and what would be the role of teachers? To create the circumstances in which the student starts learning for themselves. This is something our friend Albert Einstein knew, with whom we grew up. इसलिए मैं कहता हूँ ये हमारे friend है, क्योंकि हर बच्चा इनके साथ बड़ा होता है. He once said, "I don't teach my students. मैं कभी नहीं पढ़ाता. I provide the circumstances in which they can learn, in which they start learning." So teaching must be replaced with the providing of circumstances in which the students, they start themselves learning. Iski wajah se, we can again imagine this is you, ye aap ho, and we can divide this. You need a three cluster of change, three cluster of skills lagegi aapko in order to survive the future. Pehle cluster ko hum kehte hain, aapko note karna chahiye. The first cluster will revolve around an ability to understand. आप किसी बात को कितनी गहराई से समझ सकते हो, your ability to understand. और जब आपको गहराई से समझ में आ जाए, your ability to strategize for and solve complicated problems. आप कितना किसी complicated problem को अच्छे से समझ के solve कर सकते हो, this will make you stand.
Do you have different modes of thinking? This is another something that the world will ask from you. Varna koi naukri nahi hai. Do you have different modes of thinking? Do you have the ability to garner insights, invent, innovate? Can you be more creative? Can you be agile? Agile kehte hain adaptability ko. Can you adapt to any situation? Can you be creative? Can you be innovative? Can you understand insight mapping? Can you understand the design strategy? And can you be situational intelligent? Situational intelligence means aapko jis bhi situation mein dala jaye, can you show your intelligence there? This is the first set. Second set is the communication. Second cluster centers around people's skill like ability to persuade. Kya aap apni baat manwa sakte hain? Ability to persuade. The ability to engage. Kya aap logo ko engage kar sakte hain? Ability to move others towards a shared goal. Kya aap logo ko is baat ke liye tayyar kar sakte hain ki wo aapka sapna aapke saath milkar dekhe? Can you inspire? Can you influence? Can you move others to action? And most importantly, can you engage and galvanize the support for one's ideas? Kya aap apni idea ke liye ek bahut bada support base taiyar kar sakte hain? So are you creative? Are you capable of solving complicated problems? Do you have different modes of thinking is not enough? You must be able to explain and garner support for your idea. Move people, influence people, engage people, inspire people. Unless and until you have that, you are not going anywhere in this century. And the third set of skills is, can you control your performance under pressure? Can you control your emotions? Can you control your fear? Can you control the quality of an output? Can you control the environment? And now I will start explaining one by one what changes you need to bring in your education starting today. I hope I'm not going very fast. आपको ये बात धीरे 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 समझनी है और आज से अपने अंदर चेंजेस लाना है. सो द फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू चेंज इमीडिएटली राइट नाउ बिल्कुल आज से इज क्रिएटिविटी. क्रिएटिविटी के बिना वी आर नॉट गोइंग एनीवेयर बिकॉज AI and robots, they are also becoming creative. But thank God that they can't match the creativity of human beings, at least till now. Abhi tak to nahi kar sakte. But can you see what kind of persons have we become? Imagine kariye, agar aapke haath mein abhi ek saada kagaz aur pen ho, and if I ask you to do something creative, 8 out of 10 people, they will revert and ask me, sir, kya karna hai? I said, do something creative. They will say, वो तो ठीक है पर करना क्या है? So, PU Foundation का एक research है which says that 8 out of 10 people are not creative. और जो दो लोग creative हैं, उसमें से 1 out of every 4, यानी 1 out of every 4, they feel that they have not done or they are not doing or they are not living up to their creative potential. In a world where every process which can be replicated, मेरी बात को बहुत गहराई से सुनिए. In a world where every process can be replicated, the robots are going to dominate all the replicating process. And when the robots start dominating all the replicable process, the only thing which will be left for human beings will be creativity. Har wo cheez jo replicate ki ja sakti hai, jise copy kiya ja sakta hai, robots will take all those jobs. And the only jobs that will be left for us will be creativity. Iska ek thoda sa mimicry karke dikhata hu robot ki. If you ask any robot, agar kabhi mil jaye kisi shopping mall mein, kisi showroom mein, what can you do? तो रोबोट अपनी टिपिकल इलेक्ट्रॉनिक एक्सेंट में जवाब देगा, इफ यू कैन रिप्लिकेट इट आई कैन ऑटोमेट इट. यानी हर वो चीज दैट वी कैन रिप्लिकेट दे विल ऑटोमेट. इसलिए क्रिएटिविटी इज सो इंपॉर्टेंट. आपको अपने सिलेबस के साथ खेलना सीखना होगा.
आपको अपने लेसन्स और चैप्टर्स के साथ खेलना सीखना होगा इफ यू वांट टू सर्वाइव इन दिस सेंचुरी। इसे यूं कहते हैं कि क्रिएटिविटी इज वेरी क्रिटिकल टू इकोनॉमिक ग्रोथ। क्रिएटिविटी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है। विदाउट न्यू क्रिएटिव थिंग्स कमिंग इन द मार्केट द इकोनॉमी इज नॉट गोइंग फॉरवर्ड। सो एवरी कंपनी इन दिस वर्ल्ड इज लुकिंग फॉर सम क्रिएटिव पीपल हु कैन गिव अस एन आइडिया विच कैन चेंज एवरीवन्स लाइफ। इन अ सिमिलर वे क्रिएटिविटी इज वेरी वैल्यूएबल टू सोसाइटी। बिना क्रिएटिविटी के हम कहीं नहीं जा रहे, आज तक हम कहीं नहीं गए। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थर्ड थिंग इज क्रिएटिविटी मूव्स द ह्यूमन रेस फॉरवर्ड। क्रिएटिविटी मूव्स द ह्यूमन रेस फॉरवर्ड। एक बहुत अच्छा सवाल था मेरे IAS के इंटरव्यू में, मुझे आज भी याद है। व्हाट इज द सिमिलैरिटी बिटवीन साइंस एंड हिस्ट्री? साइंस और हिस्ट्री वी बिलीव आर टू डिफरेंट सब्जेक्ट्स, पर उन्होंने पूछा बहुत अच्छा था, व्हाट इज द सिमिलैरिटी बिटवीन साइंस एंड हिस्ट्री, और इसका जवाब बहुत अच्छा है। एवरी पैराडाइम शिफ्ट जो जमाने को बदल के रख दे, एवरी पैराडाइम शिफ्ट इन साइंस इज कॉल्ड एज इन्वेंशन, एंड एवरी पैराडाइम शिफ्ट जो जमाने को बदल के रख दे इन हिस्ट्री इज कॉल्ड एज रिवॉल्यूशन। एंड व्हाट इज द अनादर इजी वर्ड फॉर पैराडाइम शिफ्ट? एवरी क्रिएटिव प्रोडक्ट और क्रिएटिव आइडिया विच कैन चेंज एवरीथिंग इज वॉट इज नोन एज इन्वेंशन इन साइंस एंड इट इज नोन एज रिवॉल्यूशन इन हिस्ट्री। और अगर आप क्रिएटिव हैं तो मैं आपको एक ऐसी कंपनी से मिलवाता हूं। फॉर 2012 उन्होंने अपने रिक्रूटमेंट क्राइटेरिया में सिर्फ एक लाइन लिखी हुई है, दैट इफ यू आर अ क्रिएटिव जीनियस जस्ट कम एंड वर्क विथ अस, जस्ट क्लियर द टेस्ट ऑफ क्रिएटिविटी एंड वी विल गिव यू इमीडिएटली एन एम्प्लॉयमेंट विथ फाइव डिजिट सैलरी, एंड दैट दे आर द एडोबी। एडोबी के रिक्रूटमेंट में एडोबी के प्रोडक्ट्स, दे आर वन ऑफ द टेक जायंट्स ऑफ द वर्ल्ड। इसके प्रोडक्ट बहुत शानदार हैं, वी ऑल नो। ये ओनली दे ओनली, एंड देयर इज वन रीजन व्हाई दे आर इंडस्ट्री लीडर्स, दे ओनली गिव एम्प्लॉयमेंट टू क्रिएटिव पीपल। सो व्हाट इज क्रिएटिविटी? क्रिएटिविटी के बारे में एक बड़ा गलत हमारा ख्याल है, दैट क्रिएटिविटी इज एन एक्ट ऑफ जीनियस, क्रिएटिविटी इज अ फ्लैश ऑफ इंस्पिरेशन। ये जादू से होता है। क्रिएटिविटी इज अ मिस्टीरियस फोर्स, इट्स मैजिकल, इट हैपेंस बाय लक। ऑल दिस थिंग्स आर रॉन्ग बच्चों। क्रिएटिविटी इज मोर अ डिसिप्लिन देन टैलेंट। इट्स अ मोर अ डिसिप्लिन विच कैन बी इम्प्रूव्ड अपॉन बाय प्रैक्टिसिंग। क्रिएटिविटी इज एन एबिलिटी टू थिंक इन वेज अदर पीपल कैन नॉट थिंक। ऐसा सोचो जैसा और लोग नहीं सोच सकते। क्रिएटिविटी इज एन एबिलिटी टू थिंक इन अ वे दैट अदर्स पीपल कैन नॉट थिंक। क्रिएटिविटी मीन्स सॉल्विंग प्रॉब्लम्स इन वेज दैट अदर पीपल कैन नॉट सॉल्व। क्रिएटिविटी इज इनोवेशन, क्रिएटिविटी इज फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी इन आर अप्रोच, क्रिएटिविटी इज एजिलिटी, अडेप्टेबिलिटी। जैसे हालात आए उस हिसाब से अडेप्टेशन। क्रिएटिविटी इज मोर अबाउट इनजेन्युइटी। इनजेन्युइटी मतलब वी कैन प्रैक्टिस, वी कैन इंप्रूव अपॉन, वी कैन डू वंडर्स। दिस इज वॉट द क्रिएटिविटी इज। क्रिएटिविटी, पाब्लो पिकासो ने कभी कहा था, द ग्रेट पेंटर, एवरी चाइल्ड इज एन आर्टिस्ट, द प्रॉब्लम इज टू रिमेन एन आर्टिस्ट वंस दे ग्रो अप। प्रॉब्लम ये है टू रिमेन एन आर्टिस्ट जब हम बड़े होते हैं। तो आई मेक यू मीट टू सिस्टर्स। This is Suzanne Wojcicki and another is Anne Wojcicki. Suzanne Wojcicki ये black color में है, Anne Wojcicki white color में है. Suzanne Wojcicki and the sister, both of them, they featured in Forbes 100 list of most powerful CEOs on earth. दोनों बहनों का नाम है. And do you know Suzanne Wojcicki? She is a CEO of YouTube. YouTube की CEO है। तो उनसे पूछा गया कि आप अपनी corporations में ऐसा क्या करते हो कि both of you have been selected as one of the best CEOs of the world, और एक ही family से दो बहनों को select किया गया। So she regaled, यहाँ पढ़ के देखिए, she enthusiastically regaled the audience with her tale। उन्होंने बताया of how the company's staff, YouTube का staff now occupied some of their time with painting, drawing and even sculpting।
क्यों? दे अंडरस्टैंड दैट क्रिएटिविटी इज डूइंग थिंग्स इन वे दैट अदर्स कैन नॉट डू. दे यूज टू ड्रॉ, दे आर ड्रॉइंग, दे आर पेंटिंग एंड दे आर स्कल्पटिंग टू डेमोन्स्ट्रेट देयर कमिटमेंट टू क्रिएटिविटी. ऐसा बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस में हो रहा है. एंड जब दोनों बहनों का नाम आया, वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल लेडीज ऑन द अर्थ, तो एवरीवन वेंट टू मदर एंड मदर वाज आस्क्ड हाउ डिड शी रेज टू सीईओज. सो मदर सेड आई डिडंट रेज टू सीईओज, रादर आई रेज टू सीईओज एंड डॉक्टर. आई हैव थ्री थ्री सक्सेसफुल डॉटर्स. एंड डू यू नो व्हाट आई डिड? सो शी रोट अ बुक हाउ टू रेज सक्सेसफुल पीपल. मदर ने लिखी है, लेकिन यहाँ देखिए उस मदर के सामने भी वही क्वेश्चन था जिसको सॉल्व करने हम आज बैठे हैं. हाउ विल आर चिल्ड्रन सक्सीड इन द एज ऑफ रोबोट्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस? In the age of robots and artificial intelligence, how will our children succeed? How will they thrive in tech revolution? These anxieties are familiar to parents. तो सबसे पहला जो अपनी लाइफ में चेंज करना है वो ये है, किसी का बेटा कुछ भी करे, हमें ग्रेजुएशन इस बात पे तय नहीं करना कि हमारा पड़ोसी और our relations और our friends they are doing what. You genuinely need to be passionate about the work. देखिए यहाँ लिखा है, I allowed my daughter to be genuinely passionate about the work they are doing. जिसमें हमको passion आता है, we only need to do that. किसी की नहीं सुनना है. क्यों? Engineering होने के बाद nobody will ask, अरे नौकरी क्यों नहीं मिली? They will only say, अरे नौकरी कर क्यों नहीं रहे? कैसे करें? When the machines are replacing human. So you have to be genuinely passionate. And I have told you, if you even start your YouTube channel of cooking, and if you cook very well, it will get replicated by the arms all over the world. Creativity mein maza kyun hai pata hai? Kyunki creativity is intelligence having fun. Ek aisa intelligence jisme maza aata hai. Creativity is kind of intelligence having fun. Aur maza kyun aata hai? Intelligence kaise hai? How can we improve? This is the line. Creativity is an ability to think, to solve problems. इसको लिख लेना चाहिए आपको. आपके बुक जब आप खोल कर बैठो, जब अपने नोट्स को खोल कर बैठो, जब अपनी किताबों को खोल कर बैठो, तो उसे इस तरह पढ़ना चाहिए. Creativity is an ability to think, to solve problems in ways we haven't seen before. आपको ये बात समझाने के लिए मैंने अपने बच्चे की एक शीट लेकर आया हूं. हाउ ही प्लेज विथ नंबर, वो नंबर्स के साथ कैसे प्ले करता है. सो इमेजिन करिए, दिस इज 1 2 3 4 5 6 7 8 9. दिस इज हाउ ही राइट्स बाय यूजिंग सम स्टेंसिल एंड स्केच पेन्स. छोटा है अभी. नाउ इफ वी ओपन इट, तो उसने इसको उल्टा लिख दिया. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 सीधा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 उल्टा. डू यू रिमेम्बर दैट लाइन? क्रिएटिविटी इज एन एबिलिटी टू सी थिंग्स इन वेज दैट अदर्स कैन नॉट सी. तो अब आप देखिए, जब उल्टा और सीधा 1 2 3 4 लिखा, तो इट बिकेम अ टेबल ऑफ 9. ये 9 का टेबल बन गया. पहले मैं एक सादा एग्जाम्पल ले रहा हूँ. आई एम टेकिंग एन ईजी एग्जाम्पल एंड देन इमीजिएटली आई विल टेक अ कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल. सो वेन यू राइट 1 2 3 4 सीधा एंड उल्टा, इट बिकम्स अ टेबल ऑफ 9. बट इसके आगे मिरर रख के जब देखो तो इट बिकम्स लाइक दिस. इफ वी कैन टर्न, दिस इज हाउ ही शोज हिज क्रिएटिविटी. कैन यू सी? 09 का 90 हो गया, 18 का 81 हो गया, 27 का 72 हो गया, 36 का 63 हो गया. यानी 9 का टेबल हमको उल्टा मिल गया व्हेन वी डू इट इन मिरर. कैन यू सी दिस? और हम सबको पता है 9 का टेबल कैसे याद रखना है. अपनी 10 फिंगर्स को आगे बढ़ाना है एंड 9 1s are 9, 9 2s are, जैसे हम सेकंड फिंगर दबाते हैं 18. देखो ये 1 है, दिस इज 1 एंड दिस इज 8. 9 2s are 18, 9 3s are 27. कैन यू सी? ये 2 और ये बचा हुआ 7. कैन यू सी? 9 4s are 36, ये 3, ये 6. 6 का मतलब 36. 9 5s are 45, देखना ये 4 और ये 5, 45. 9 6s are 54, देखो ये 5 और ये 4. 9 9s are 81, जैसे मैंने 9th बनाया, देखो ये 8, 8 आ गया और ये 1. बट ऐसा लिखकर मिरर किया तो वी गेट सीधा एंड उल्टा, एंड वी गेट
उल्टा टेबल ऑफ नाइन, बट हियर इज द ब्यूटी टू सी थिंग्स इन अ वे दैट अदर्स कैन नॉट थिंक. टेक एनी बिग नंबर, कोई भी बड़ा नंबर ले लो एंड सब्सट्रैक्ट अ स्मॉल नंबर फ्रॉम इट, उसका मिरर इमेज बना के द आंसर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय नाइन. आई शो यू, यहां देखो दिस इज अ बिग नंबर, उसको उल्टा किया है हमने, 92 को 29 किया, जब 92 में से 29 को माइनस किया द आंसर केम 63, जब 41 में से उल्टा किया 14 किया द आंसर केम 27, एंड वी नो दैट 63 एंड 27 बोथ आर डिविजिबल बाय 9. लेकिन एक मजेदार बात और है, 9 के हर फैक्टर को ऐड करने पर 9 ही आता है. करके देखिए 9, 1 plus 8, 8 plus 1, 9, 2 plus 7, 7 plus 2, 9, 3 plus 6, 9, 6 plus 3, 9. टेक एनी बिग नंबर, आज आप घर पे करके देखिए, अपने बच्चों को करके दिखाइए कि वी कैन प्ले सो मच विथ नंबर. एनी बिगर नंबर, टेक इट्स मिरर इमेज, मेक इट सब्सट्रैक्ट फ्रॉम द लार्जर नंबर, द आंसर ऑलवेज कम्स इक्वल टू 9. सो योर एबिलिटी टू सी थिंग्स इन डिफरेंट वेज, कभी 9 के टेबल पे इतना सोच के देखा है? अगर नहीं सोचा है तो कोई बात नहीं, आपका जॉब रोबोट ले जाएगा. और अगर आपने सोच कर देखा एंड यू नो हाउ टू डू इट वेरी क्रिएटिवली, आपको कोई रोबोट, कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कभी नहीं हरा पाएगा. ग्रेजुएशन वालों से कह रहा हूँ, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वालों से कह रहा हूँ, आपको पता है कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल? आई शो यू अ क्वेश्चन. क्वेश्चन था, इफ गांधी वेयर अलाइव टूडे, अगर आज गांधी जिंदा होते तो क्या कर रहे हो? If Gandhi were alive today, पहले तो GS paper 1 UPSC का question है, ये mains का question. Question आया history के paper में, लेकिन history का question नहीं है ये. If Gandhi were alive today, Gandhi were ये history है, alive today ये current affairs. आज गांधी जिंदा होते तो क्या कर रहे होते? If Gandhi were alive today, वो क्या करते? तो आज we have so many issues. And we need to understand Gandhi ji in such a way that we can correctly write down कि Gandhi ji इनके साथ क्या करते. तो it's an honor कि मेरा student second rank आया था India में. And what is India? 1/7 of humanity. Humanity का 1/7 है, उसमें वो second rank आया था. उसका लिखा answer है, मैं आपको दिखाता हूँ. First, Gandhi ji would have demanded fair treatment of Pakistan. For which he would be exiled from India. Unko India se nikal dete, when he would demand a fair treatment of Pakistan. So Gandhi ji would have gone to Pakistan. There he would have found ki Hindus are persecuted. Hindus ko persecute kiya ja raha hai. Kahan par? Pakistan mein. So he would have started prayer meeting in Pakistan. Gandhi to Gandhi hai. Sach ke saath India mein, sach ke saath Pakistan. To Pakistan wale unko nikal dete, that he has started the prayer meeting and he is bringing the attention of the world. So Gandhi ji would have been welcome back in India under the amended Citizenship Amendment Act. Unko jab wahan se nikala jata, we would have offered him again citizenship, this government, under Citizenship Amendment Act. Aur yahan aane ke baad wo chup nahi rehte. He would have quoted a line from Ramayan, in which it is written, holy book Ramayan, usme likha hai that the correct dwelling place of Lord Ram is in the heart of his followers, not any temple. वो आकर ये बताते तो गांधी जी पे sedition का केस चलाया जाता. But Gandhi ji would have refused any lawyer because he himself was a lawyer. So he would have fought his case and he would have been exonerated from Supreme Court. देखिए thinking, देखिए उस बच्चे की creativity, देखिए. Gandhi ji would have protested against becoming a mascot of Swachh Bharat because he would have asked, जब भाईचारा मिटा रहे हो तो सफाई, मेरा ये वाला पैगाम लेके कहां जाओगे? पहले भाईचारा पैदा करो. सो ही वुड हैव प्रोटेस्टेड बिकमिंग अ मैस्कॉट ऑफ स्वच्छ भारत एंड गांधी जी वुड हैव केप्ट अ सीरीज ऑफ फास्ट अगेंस्ट लिंचिंग ऑफ पीपल इन द नेम ऑफ काउ. हाय रे गांधी, आवर फादर ऑफ नेशन, ही राइट्स, Gandhi ji would have kept a series of fast against lynching in the name of cow, and Gandhi ji would have been launched an NCM movement against Oxfam. आपको पता है Oxfam का रिपोर्ट क्या कहता है? 1% Indian has 73% wealth.
गांधी जी उनके खिलाफ आंदोलन करते एंड सीएम का आंदोलन करते, गांधी जी वुड हैव बीन अघास्ट एट द प्रोलिफरेशन ऑफ गॉड मैन एंड गॉड वीमेन. इतने सारे गॉड मैन गॉड वीमेन जो पैसा कमा रहे हैं, गांधी जी उनके खिलाफ भी आंदोलन करते. एंड गांधी जी वुड हैव लाफ्ड, खूब हंसते बापू फॉर हिज पोर्ट्रेट अलॉन्ग विद वीडी सावरकर इन पार्लियामेंट बिल्डिंग. गांधी जी वुड हैव लाफ्ड कि मैं सावरकर के साथ यहाँ क्या कर रहा हूँ. सावरकर वॉज वन ऑफ द को एक्यूज इन गांधी असैसिनेशन केस. गांधी जी वुड हैव लॉन्च्ड अ मूवमेंट फॉर क्लाइमेट चेंज. गांधी जी वॉज अ चतुर बनिया, सो ही वुड हैव अप्रूव्ड जीएसटी. बट गांधी जी वुड हैव लॉन्च्ड अ सेकेंड दांडी मार्च अगेंस्ट द रेट्स ऑफ जीएसटी. एंड गांधी जी अगर आज जिंदा होते तो ही वुड हैव स्टार्टेड हिज ओन यूट्यूब चैनल, own podcast channel, and Gandhi ji would have written in all the leading newspapers of India. Thank you, bachche. Can you see the creativity? Can you see the ability to see? Can you see the ability to see the things in different ways? Can you see how to play with your syllabus? Can you see how to play with your content? Varna competitive exams kaise nikaloge? Question kya hai? If Gandhi were alive today, matlab creativity is an ability to think, to solve problems in the ways we haven't seen before. Aur aane wale zamane mein graduate se keh raha hu, ek hi baat pe recruitment milega. उसे कहते हैं क्रिएटिविटी ऑन डिमांड. क्रिएटिविटी ऑन डिमांड इस बात पे मिलेगा. इमेजिन करिए एकेडमी ऑफ लाइफ एंड फ्यूचरिस्टिक साइंसेस की तरफ से वी आर अबाउट, अगर हम ऐसा कह दें कि वी विल ऑफर यू वन फोन, तो आप कौन सी कंपनी लोगे? यू कैन टेक एनी वन. सो मैक्सिमम ऑफ यू विल टेक एप्पल, सम ऑफ यू मे टेक सैमसंग, वेरी फ्यू विल टेक शाओमी. Xiaomi बहुत कम लोग है, लेकिन Xiaomi के पास एक ऐसा प्लान है विथ विच दे आर गोइंग टू डिफीट, दे बिलीव द एप्पल एंड सैमसंग. इसे कहते हैं क्रिएटिविटी ऑन डिमांड. पता है Xiaomi ने क्या ऑफर किया है? एनीवन हु परचेसेस देयर मोबाइल, जो भी उनका मोबाइल खरीदे, दे कैन कॉन्टेक्ट देम एंड दे विल मेक अ कस्टमाइज्ड ऐप फॉर दैट कस्टमर. हर कस्टमर Xiaomi का, वो हमें अपनी रिक्वायरमेंट बताए एंड वी विल मेक एन ऐप, क्रिएट एन ऐप, क्रिएटिविटी ऑन डिमांड, एंड वी विल गिव दैट कस्टमाइज्ड ऐप ओनली टू हिम. ऐसा कोई और कंपनी ऑफर नहीं कर रही. और Xiaomi कहती है इफ यू आर अ क्रिएटिव ऐप मेकर, आप बहुत अच्छा ऐप बनाते हो किसी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से, जस्ट गिव अस अ कॉल, वी विल रिक्रूट यू. कहा लोगों को नौकरियां नहीं मिल रही, कहा Xiaomi क्रिएटिव इंजीनियर को ढूंढ रहा है. Without creativity, you are going nowhere, bachcho. It's not the stone, but the chipping on the stone, which is creativity. It's not the first wheel, but the wheel with the spokes, which is creativity. It's not the fire, but the ability to control fire. 6 days का एक workshop हम करने जा रहे हैं. 6 days के इस workshop में हम आपको बुलाएंगे. Nominal fees है उसकी. Because we don't want non-serious candidates to attend that. हम बिल्कुल serious candidates चाहते हैं. उसमें first day हम यही सिखाने वाले, the power of invention and ability to see things in new and different ways. वरना ये question का क्या करोगे if Gandhi were alive today? पता है आपको 2019 में क्या question आया था? 2019 में ये question आया था, मैं दिखाता हूँ. ये देखो, ये question आया था. Can you see the question? दिख रहा है? नहीं दिख रहा है. पता है क्यों? क्वेश्चन था इमेजिन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया विदाउट गांधी. गांधी की बिना इंडिया की हिस्ट्री को इमेजिन करो. क्या लिखते आप अगर रट के जाते तो? क्या लिखते? रोट लर्नर्स सर पकड़ के बैठे थे. ओनली दोज हु हैड क्रिएटिविटी, क्रिटिकल थिंकिंग, बस वही उसका आंसर दे पाए. और अच्छा आंसर लिखने पे पता है क्या मिलता है? सेकंड रैंक इन यूपीएससी. कैन यू इमेजिन? इस क्वेश्चन का क्या करते आप? एक 2025 का ग्रेजुएट, उसको गूगल ने ताना मारा है कि एक ग्रेजुएट से पूछा जाएगा 2025 में, आज से 5 साल बाद, डू यू नो एवरीथिंग? ही विल से आई नो एवरीथिंग, फिर धीरे से बोलेगा बाय सर्चिंग. जब हर इंफॉर्मेशन गूगल पे और विकिपीडिया पे होगी, देन व्हाई शैल वी हायर यू, यू द क्रैमर,
हर चीज रटते हो, हम तुम्हें क्यों हायर करें? तो आंसर है, इसलिए हायर करें क्योंकि आई नो द विजडम, आई नो द डीप थिंकिंग, आई नो द रिफ्लेक्शन. आपको पता है, एक क्वेश्चन और सुनाता हूँ यूपीएससी का. पहले ऐसे आते थे, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेज, सेकंड बैटल कॉजेज एंड कॉन, थर्ड बैटल कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेज. ये मिल जाएगा विकिपीडिया, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कॉजेज, एलेक्सा पढ़ के सुनाता है, यस सर द फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत वॉज फॉट बिटवीन ऐसे, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत वॉज फॉट बिटवीन हु वन व्हाई ही वन, यस सर वो भी सुनाता है. लेकिन क्वेश्चन यूपीएससी ने ऐसा पूछा, बड़ा शानदार, why so many empire shaking battles were fought in Panipat? Why so many empire shaking battles were fought in Panipat? ये किसी बुक में नहीं मिलता, ये गूगल पे नहीं मिलता. आज आप गूगल सर्च करेंगे तो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के अपलोड किए हुए आंसर दिखता है. मुझे आज भी याद है जिस दिन ये क्वेश्चन आया था, why so many empire shaking battles were fought in Panipat, सब लोग गूगल के पास गए थे. और जैसे ही उससे ये क्वेश्चन पूछा था, व्हाई सो मेनी एम्पायर शेकिंग बैटल्स वर फॉर, गूगल सेड सॉरी दिस पेज कांट बी फाउंड. क्यों? मशीन्स को उतना ही पता है जितना हमने उनको बताया. एंड दिस इन्वॉल्व्स डीप थिंकिंग, रिफ्लेक्शन, विजडम, क्रिएटिविटी, सबसे बढ़कर अपने सिलेबस को इमेजिन करना. और अपना फ्रेंड, इसने ये बात 1930 में बताई थी, याद है आपको अपने दोस्त के बारे में? He said, imagination is more important than knowledge. तो अगर आपने कागज पेन लिया है, वैसे उम्मीद तो नहीं है कि टीचर कुछ बोले और बच्चे वेबिनार में आए सुनने और वो करें, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ आप लिख रहे हैं. The first change you need to bring in your education is creativity. The second change you need to bring in your education is deep thinking and reflection. The third thing that you need to change in your education is imagination. जब तक ये सब नहीं होगा ना बच्चों, आप पढ़कर कोई फायदा नहीं है, आप पढ़कर घर में बैठने वाले हो. बहुत कड़वी बात बोल रहा हूँ, आप पढ़कर घर में बैठने वाले हो. क्यों? मैं एक स्टैटिस्टिक सुनाता हूँ. अभी 12th का रिजल्ट आया, बच्चों 12th का रिजल्ट में, सिर्फ दिल्ली दिल्ली का बता रहा हूँ, सिर्फ दिल्ली दिल्ली 36,085 स्टूडेंट्स हैं दिल्ली में, जिनके 95% से ऊपर आए. सिर्फ दिल्ली में 36,085 स्टूडेंट, और दिल्ली में 16,000 कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनके 97% से ऊपर आए. आप मार्क्स लेके क्या करोगे? मार्क्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये इंटेलेक्ट, ये इमेजिनेशन, ये डीप थिंकिंग, ये रिफ्लेक्शन, ये क्रिएटिविटी उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट. विदाउट दिस यू आर नॉट गोइंग एनीवेयर बच्चों, इसके बिना आप कहीं नहीं जा रहे. Are you understanding? This brings us to next, wisdom. एक नया प्रेशर आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे अभी कि एग्जाम्स कैंसिल करने से अच्छा है घर से एग्जाम ले लो. तो उन्होंने कहा घर पे तो बच्चे कॉपी करेंगे. कहा नहीं, ऐसे क्वेश्चन पूछो कि इवन इफ दे कीप अ बुक इन फ्रंट दे कांट आंसर. अगर वो अपने सामने किताब रख लें तो भी आंसर ना कर पाए. इसे कहते हैं ओपन बुक टेस्ट. ओपन बुक टेस्ट में विजडम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं. कैसे विजडम बेस्ड सर? वैसा ही, इफ गांधी वेयर अलाइव टुडे, इमेजिन हिस्ट्री विदाउट गांधी. उसके बाद व्हाई सो मेनी एम्पायर शेकिंग बैटल्स वेयर फॉट इन पानीपत. आप सामने किताब रख लो, गूगल रख लो, लैपटॉप रख लो, यू विल नेवर बी एबल टू आंसर. और जितने बच्चे प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं ना, अब प्रीलिम्स में फैक्ट नहीं पूछते यूपीएससी. प्रीलिम्स में पूछते हैं विच अमंग्स द फॉलोइंग सेंटेंसेस आर करेक्ट. और बहुत सारे सेंटेंस दिए होते हैं, ए सी एंड डी आर करेक्ट, ए बी एंड ई आर करेक्ट, सी इज रॉन्ग. इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं. विजडम, डीप थिंकिंग, रिफ्लेक्शन, इसके बिना आईएएस भी नहीं बन पाओगे, चाहे किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को कितना भी पैसा दे देना. डू यू नो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ द फ्यूचर इज, हम पता है एक दिन में कितना डेटा क्रिएट करते हैं? क्विंटिलियन. क्विंटिलियन का मतलब होता है 10^18. 10^18. Can you imagine? एक दिन में 2.5 × 10^18 bytes of data हम नया पैदा करते हैं. 2.5 × 10^18 bytes of data every day. इतना data किसी काम का नहीं है unless and until there is one human being who can bring meaning to that data. Can you bring meaning to the data? Can you bring sense making? Can you bring good judgment? Can you bring
कैन यू ब्रीद लाइफ इन दैट डेटा, क्या तुम उस डेटा पे जिंदगी डाल सकते हो, उस डेटा से कोई ऐसा इंसाइट दिखा सकते हो जो कोई और नहीं देख सकता। इफ यू कैन डू दैट, वर्ल्ड आपको घर से उठाकर ले जाएगा अपने यहां जॉब करवाने, आपको अप्लाई भी नहीं करना पड़ेगा, कैंपस से ही सिलेक्शन हो जाएगा। कैन यू जनरेट इंपैक्ट्स एंड कॉन्सिक्वेंसेस, कैन यू जनरेट दैट इनसाइट, दैट गुड जजमेंट, दैट इंटेलिजेंस दैट नो वन एल्स कैन सी। अगर ऐसा है, दे विल टेक यू विद देम लाइक समथिंग, इसे कहते हैं रीडिंग स्टैटिस्टिक्स अलोंग विद हिस्ट्री, साइकोलॉजी, करंट अफेयर्स। जिसको ज्यादा दिखता हो फ्यूचर बिलोंग्स टू होम, पूछते हैं फ्यूचर बिलोंग्स टू होम, कहा इजी है, फ्यूचर बिलोंग्स टू दोस पर्सन हु कैन जनरेट इनसाइट एंड इमेजिन इंपैक्ट्स एंड कॉन्सिक्वेंसेस। जनरेट इनसाइट, इमेजिन इंपैक्ट्स एंड कॉन्सिक्वेंसेस। आज से कोई बुक पढ़नी नहीं है जब तक हम ये काम ना कर दें, जनरेट इनसाइट, इमेजिन इंपैक्ट्स एंड कॉन्सिक्वेंसेस वेल बियॉन्ड अक्यूमुलेटेड नॉलेज। ये अक्यूमुलेटेड नॉलेज सबके पास है बच्चों, आप कुछ नया करके दिखा सकते हो क्या? Can you play with your chapters? Can you play with your lessons? Can you generate a new insight? If yes, then you are the next Steve Jobs. Can you imagine? आपको उठा के ले जाएगी कंपनी, घर से उठा के ले जाएगी। So, following are the advices. हम अलिफ में ऐसा करवाते हैं, हम चाहते हैं आप भी ऐसा करें। सबसे पहले, while reading a chapter or a lesson, learn to read the signs and look for pattern. गांधी जी की लीडरशिप के पैटर्न देखिए, look for some signs. Be aware of biases. ये biases क्या है? बहुत important. I will just show you. सबसे important है contrary thinking. Sit on the other side of argument. उसकी नजर से भी देखो, उसकी नजर से भी देखो, शिवाजी की नजर से, छत्रपति शिवाजी की नजर से भी देखो, औरंगजेब emperor की भी नजर से देखो, राणा सांगा द ग्रेट की नजर से भी देखो, बाबर। Sit on the other side of argument. Seek to understand, not just analyze. इस पर मुझे याद आता है, शशि थरूर ने एक स्पीच की थी कि हाउ ब्रिटेन लूटेड इंडिया, ब्रिटेन ने इंडिया को कैसे लूट किया। बाद में वो एक बुक बनी, द इनग्लोरियस रोल ऑफ ब्रिटिश एम्पायर। आपको पता है वो स्पीच इतनी वायरल कैसे हुई? हाउ ब्रिटिश लूटेड इंडिया, इस स्पीच को देने के लिए ऑक्सफोर्ड ने शशि थरूर को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बुलाया, और लंडन, वहां लंडन के ऑडिटोरियम में खड़े होकर उन्होंने लंडनर्स को बताया, ब्रिटिशर्स को बताया हाउ ब्रिटिश लूटेड इंडिया। व्हाई? दे नो दैट सीटिंग ऑन अदर साइड ऑफ आर्ग्यूमेंट इज सो इंपॉर्टेंट। आपने कभी अपने विरोधी, अपने अपोजिट की कोई बात सुनी आज तक? या तो हम सिर्फ शिवाजी से प्यार करते हैं, औरंगजेब पढ़ने नहीं चाहते, या तो हम सिर्फ औरंगजेब से प्यार करते हैं, शिवाजी पढ़ना। सिट ऑन द अदर साइड ऑफ द आर्ग्यूमेंट, उसकी नजर से सोचो। सीक टू अंडरस्टैंड, नॉट जस्ट एनालाइज, and make meaning. सबसे important, breathe life, make meaning from the information you have gathered. ये आने वाली सेंचुरी आपकी है अगर आपने ऐसा करके दिखा दी। ये आने वाली सेंचुरी आपकी है। This brings us to सबसे important चीज, आपको अपने अंदर क्या बदलना होगा? You need to bring an art of explanation in you. Art of explanation, बच्चों, historians, painters, scientists, professors, everyone is in the business of explanation. Har koi explanation ke business mein. And do you know who is a great explainer? The one who can make you see. The one who can make you see. Jab tak aap apne syllabus ko aise na pad lo that you can make people see, tab tak aapko use padhna band nahi karna chahiye. Make people see. Art of explanation. ये हम एक workshop लेंगे इस पे. Explanation is a very powerful asset. Do you know this? It can lower. देखो यहाँ लिखा है, it can lower the cost of understanding. अगर आपने अपना syllabus 8th standard से 10th standard या 12th standard से खूब दिल से पढ़ा है, या graduation का syllabus खूब दिल से पढ़ा है, पता है क्या होता है उससे? You don't have to pay to NEET coaching institutes. वो क्या पढ़ा लेंगे ऐसा आपको, जब आप अपना ही सिलेबस, यू कैन मेक पीपल सी। 2.5 लाख रुपया वो बच गया। आप आईएएस यूपीएससी कोचिंग वालों को पैसा नहीं दोगे, क्यों? यू नो मोर देन देम। वो क्या पढ़ा लेंगे जितना आपको पता है?
2.5 लाख रुपीज वहां बच गया. अ गुड एक्सप्लेनेशन कैन लोअर द कॉस्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग. लेकिन एक्सप्लेनर एक्सप्लेनर यानी स्टूडेंट जब एक्सप्लेन करता है तो एक पॉजिटिव इफेक्ट होता है स्टूडेंट के साथ. पता है वो पॉजिटिव इफेक्ट क्या है? वो पॉजिटिव इफेक्ट ये है कि व्हेन वी एक्सप्लेन समवन आर कंसेप्ट्स गेट मोर क्लियर. हमारे अपने कंसेप्ट बहुत क्लियर हो जाते हैं. एंड एट अलिफ और खासकर मेरी कोचिंग में मैं ऐसे करवाता हूँ, यूपीएससी की अलिफ अकेडमी में हम ऐसे करवाते हैं. किसी भी एक टॉपिक पर वी आस्क यू टू राइट अ स्क्रिप्ट फॉर वीडियो. इमेजिन करिए कि आप उस टॉपिक पर वीडियो बना रहे हैं एंड वी वांट यू टू राइट अ स्क्रिप्ट. एंड व्हेन यू राइट अ स्क्रिप्ट पता है क्या होता है? व्हेन यू राइट अ स्क्रिप्ट ऑल आइडियाज व्हिच वेयर नॉट कनेक्टेड दे स्टार्ट गेटिंग कनेक्टेड. और पढ़ने के बाद ना आइडिया सोचना पड़ता है एंड आइडियाज दे राइज इन क्राउड्स एंड दे कोलाइड विद ईच अदर अंटिल स्टेबल कॉम्बिनेशंस आर फॉर्म्ड. एंड जब तक स्टेबल कॉम्बिनेशन ना बन जाए उन आइडियाज को आपस में टकराना पड़ता है. हेनरी पॉइंटियर थे 1955 में, इन्होंने एक बुक लिखी. इस बुक को कहते हैं द फाउंडेशन ऑफ साइंस. इसके बिना यू कांट बिकम अ साइंटिस्ट. इन्होंने अपनी बुक में क्या लिखा था पता है? व्हाट इज अ वर्क ऑफ साइंटिस्ट, व्हाट इज अ कोर वर्क ऑफ अ साइंटिस्ट? कनेक्टिंग आइडियाज बाय रिकॉग्नाइजिंग पैटर्न्स. कनेक्टिंग आइडियाज बाय रिकॉग्नाइजिंग पैटर्न्स वाज एट द कोर ऑफ द वर्क ऑफ अ साइंटिस्ट. कनेक्टिंग आइडियाज बाय रिकॉग्नाइजिंग पैटर्न. रिकॉग्नाइज कब करोगे पैटर्न? जब कोई चीज अच्छी समझ में आएगी. जैसे लिपस्टिक के सेल्स का डेटा मैं ला दूं कि सिर्फ लिपस्टिक कितना बिक रही है, व्हाट कैन यू टेल मी? इफ आई एम आस्किंग अ क्वेश्चन, इफ आई से लिपस्टिक के सेल्स का डेटा, आई कीप इट इन फ्रंट ऑफ यू, कैन यू ब्रीद लाइफ इन दैट? रघुराम राजन कैन. रघुराम राजन ने लोग शॉपिंग मॉल्स ने 2005 में बताया था कि नथिंग इज गेटिंग सोल्ड इन आवर मॉल्स एक्सेप्ट लिपस्टिक. या तो लिपस्टिक या लिपस्टिक की कीमत से कम वाले आइटम ही बिक रहे हैं मॉल में. सो रघुराम राजन ने लिपस्टिक के सेल्स को देखकर बताया था कि स्मॉल लग्जरी सच एज लिपस्टिक इंडिकेट कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस जा रहा है, यानी उसकी आमदनी खत्म हो रही है. दिस इज अ साइन ऑफ ऑन कमिंग रिसेशन. एक रिसेशन आने वाला है क्योंकि लोग खर्चा नहीं कर रहे क्योंकि इनकी नौकरियां जा रही है. कैन यू इमेजिन लिपस्टिक के डेटा पे ही प्रेडिक्टेड अ रिसेशन एंड अ रिसेशन केम 3 years आफ्टर हिज प्रेडिक्शन इन 2008 विच वॉज वन ऑफ द मोस्ट वर्स रिसेशन ऑफ ऑल टाइम्स. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आप नोट कर ले. यू हैव टू बी एबल, जब कल किताब खुलेगी या आज से किताब खुलेगी, यू हैव टू बी एबल टू रीड मोर देन द फैक्ट्स और डेट्स और नंबर्स. मोर देन द फैक्ट्स और डेट्स और नंबर. एवरीवन, याद रखना 36,000 लोगों के 95% से ऊपर आए, एवरीवन हैज एक्सेस टू सेम स्टफ. व्हाट मैटर्स इज द वे यू रीच योर कंक्लूजंस. What matters is the way you reach your results, your conclusion. Can you see it in a new and creative way? That is what is called as creativity. आप ये देखो, you need to ये लिखकर कहीं चिपकाना चाहिए आपको अपने टेबल के सामने. We need to develop our observational skills and push beyond our own expectations and beliefs. And push beyond our own expectations and beliefs. सबसे important biases से दूर रहना है. Now what is this bias? ये बहुत important है. सिर्फ आपको ये कोर्स नहीं करना चाहिए, अलिफ अकेडमी का ये कोर्स आपके पेरेंट्स को भी करना चाहिए. Do you know what is bias? We only see what we want to see. हम बस वही देखते हैं जो हम देखना चाहते हैं. Either Prime Minister Modi is a very good Prime Minister or a Prime Minister Modi is not so good Prime Minister. We only see what we want to see. तो हमारी हालत कैसे है? ये बचपन में आपने एक लेसन पढ़ा होगा, an elephant with six blind men. Six blind men पहली बार elephant को देखने जाते हैं. तो जिसके हाथ में elephant की trunk आती है वो कहता है, oh, elephant is like a snake. जिसके हाथ में elephant के कान आते हैं वो कहता है, oh, no, no, elephant is like a fan. जिसके हाथ में पैर आते हैं वो कहता है, oh, elephant is like a tree. और जिसके हाथ में पूंछ आती है, tail, वो कहता है, oh, elephant is like a rope. हम सब ऐसा कर रहे हैं. दूं एक चैलेंज, करोगे सॉल्व अभी? मैं कहता हूं आप भी बिल्कुल इन ब्लाइंड मेंस की तरह. सो आई गिव यू अ चैलेंज टू प्रूव माय सेल्फ. जरा जल्दी जल्दी ये पढ़ना जो मैं आपको दिखा रहा हूं.
Just read it aloud and read it very fast. Read it very fast and read it aloud. Kya likha hai? Paris in the spring, once in a lifetime, bird in the hand. Wrong. Paris in the spring likha hai, dekho. Once in a lifetime likha hai, dekho. Bird in the hand likha hai, dekho. How many of you got it right? Very few. मैक्सिमम ने इसको ऐसे ही हड़बड़ा आगे पढ़ा. इस चीज को टेस्ट करने के लिए प्रिलिम्स होता है, प्रिलिम्स होता है. एंड आई शो यू, हम वही देखते हैं जो हम देखना चाहते हैं. बस ये देखो यहाँ पे क्या दिखता है इस फोटो में. इज इट अ वेरी यंग गर्ल और अ ग्रैनी? बताना जरा कमेंट बॉक्स में. इज इट अ वेरी यंग गर्ल और अ ग्रैनी? ये ग्रैनी है, यंग गर्ल है, कौन है ये? हाफ ऑफ यू विल से इट्स अ ग्रैनी. Some of you can see the nose and the ears and the eyes and you will say, nah, nah, it's a young girl. Actually, you both are right. Aapko ye samajhna hoga ki there are two point of view of the same thing and we have to sit on both sides of the argument. Aap samajh gaye kaise padhna hai? Pakka, haath utha ke dikhaiye. Raise your hands if you have understood what you need to be changed in your education. Are you getting what needs to be changed? Haan bachcho, haath uthaiye. So that I also understand you are alive here. आप भी सुन रहे हैं, मैं आपकी लाइफ बदलने रहीम भाई के आपको बहुत, you must be thankful that we have organized such an event. Can you see 25 participants has raised hand? This is what you need to change, Bachcho. This is what you need to change. This brings us to very important thing. आपको सबसे बड़ी कंपनी में नौकरी दिलाता हूँ मैं, जहाँ पे starting salary 40.7 lakh per year है, बच्चों. Starting salary 40.7 lakh मतलब 3.5 lakh per month 3.5 lakh. Merrill Lynch finance company है. If उनके requirement देखिए कितनी अच्छी है. If you can create meaning beyond numbers, if you can create meaning beyond numbers, फिर से देखो, if you can create meaning beyond numbers, if you can counter your natural biases, if you can use judgment and experience beyond statistics, then we welcome you to work in Merrill Lynch. 3.5 lakhs per month kahan rakhoge? Itna paisa maa baap khush ho jayenge. Kab? If you can create meaning beyond numbers, 9 ke table ke saath thoda khel ke dikhao, Gandhi ji ke saath khel ke dikhao. If you can counter your natural biases, if you can use judgment and experience beyond statistics, then come and work with us. Ye robot kya chheenenge tumse? If you are wisdomful, if you are intelligenceful, they are dataful, bachcho. Don't be dataful. Dataful karke kahin nahi ja rahe ho aap. Aapko pata hai? Aapko pata hai? Delhi mein 4 universities hai jahan main rehta hu. Charon ka cutoff first list mein 100% pe laga hai. Can you imagine 100% पे कट ऑफ लग गया. और पता है 100% की मार्कशीट देखिए कभी इतनी बोरिंग होती है. हर चीज में 100 में से 100, 150 में से 150. But they can't breathe life, बच्चों, data. They can't use their judgment. They can't use their experience. This brings us to this. ये वाली वादा करो, ये वाली चीज डेवलप करोगे, you will sit on the other side of the argument. Contrary thinking. दोनों साइड की सुनकर सोचो, वादा करो, हाथ उठाओ अपने. दिस काइंड ऑफ कॉन्ट्ररी थिंकिंग वेरी एक्सट्रीमली यूजफुल फॉर गेनिंग इनसाइट एंड जनरेटिंग क्रिएटिविटी. इसे कहते हैं ब्रिंगिंग चेंज इन डायग्नोसिस, बच्चों. इसे कहते हैं ब्रिंगिंग चेंज इन डायग्नोसिस. तो हम आज अपने फादर से, अगर उनके फादर का रेस्टोरेंट है आपके, इफ देयर इज सम बिजनेस रेस्टोरेंट और ही इज ओनर ऑफ सम शॉप, आज उनसे ये एक्सरसाइज कराना. ये हम अलिफ में करवाते हैं, एंटरप्रेन्योरल प्रोग्राम. वेरी सिंपल एक्सरसाइज है. गिव हिम अ पेज एंड अ पेन, या आप लेके बैठ जाना एंड आस्क योर फादर, फादर टेल मी व्हाट आर कॉम्पिटिटर्स कैन डू दैट शुड मेक अस वरीड. हमारे कॉम्पिटिटर ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे हमको वरी होना चाहिए? कैन यू मेक अ लिस्ट? तो फादर जो जो बताए वो लिस्ट में लिख लेना कि हमारे कॉम्पिटिटर हमें यहाँ हरा सकते हैं, यहाँ हरा सकते हैं, यहाँ हरा सकते हैं. And then the third and the last step, give that list to father and say, implement it before your competition does. Ye list hai father, this is what our competitors can do. Isse pehle wo kare, aapko karna chahiye apne business mein.
कॉन्ग्रेचुलेशंस, यू हैव किल्ड द कॉम्पिटिशन ऑफ योर फादर. बच्चों कैन यू इमेजिन ये कितना इजी है. एंड ही विल से अरे वाह ये तुमने कैसे किया. बस कुछ नहीं, कॉन्ट्ररी थिंकिंग, मैंने अपने कॉम्पिटिटर बन के सोचा. सिट ऑन द अदर साइड ऑफ आई. अगर आप में ऐसी बात है तो वोडाफोन वुड लाइक टू इनवाइट यू. वोडाफोन के इंटरव्यूज की लिस्ट है जो वो वहां टेस्ट करते हैं अपने इंटरव्यूज में. सुनना है क्या क्या. सबसे पहले एटीट्यूड, सेकंड कम्युनिकेशन, थर्ड अ विलिंगनेस टू स्पीक अप. उनकी हां में हां जितने लोग मिलाते हैं इंटरव्यू में वो निकाल देते हैं. दे वॉन्ट पीपल टू मार्क वॉट रॉन्ग दे आर सेइंग. अ विलिंगनेस टू स्पीक एंड एन एबिलिटी टू कॉल स्टॉप, रोक दो व्हेन द थिंग्स डज नॉट सीम राइट. वोडाफोन सबसे ज्यादा उन लोगों को लेता है वन हु हैज एन इनसाइट टू चेंज द क्वेश्चन. हम सोचते हैं ना दिल में कि दिस कंपनीज हु रिक्रूट पीपल ये क्या सोचकर सिलेक्शन करती है. दीज आर द क्राइटेरियाज दे आर लुकिंग. ये वोडाफोन के इंटरव्यू शीट का है. एटीट्यूड, कम्युनिकेशन, अ विलिंगनेस टू स्पीक अप एंड एन एबिलिटी टू कॉल स्टॉप व्हेन द थिंग्स डिड नॉट सीम राइट. टाइम हो रहा है मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी बता दूं. गेंची गेनबुत्सु एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और वेबिनार के आखिरी में वी हैव अ सरप्राइज फॉर यू. वो सरप्राइज बहुत इंपॉर्टेंट है. गेंची गेनबुत्सु इट्स अ जापानीज फ्रेज. जापानीज में इसका मतलब होता है गो एंड सी फॉर योरसेल्फ, गेट योर बूट्स ऑन. तो एनवायरमेंट पढ़ना है ना तो थोड़ा सा बगीचे में जाके पढ़ना चाहिए. इफ यू आर स्टडिंग द टाइप्स ऑफ सॉइल, थोड़ा सा सॉइल हाथ में लेके फील करना चाहिए. If you are studying about shopping malls and markets, वहां जाकर देखना चाहिए. पता है गेंची गेनबुत्सु मतलब go and see for yourself. ये machines नहीं कर पाती, robots नहीं कर पाते. तो दुनिया की सबसे महंगी कार में से एक है रोल्स रॉयस. इसकी कीमत इंडिया में 10 करोड़ 48 लाख से स्टार्ट होती है. 10 करोड़ 48 लाख में एक दो शायद अच्छे वाले हेलीकॉप्टर सेकेंड हैंड एक तो आ जाएगा कम से कम. 10 करोड़ 48 लाख रुपीस की ये कार जब बिकती नहीं है तो रोल्स रॉयस ने एक नया काम किया. वो उनको टेस्ट ड्राइव पे लेके जाते हैं. एंड व्हेन दे टेक देम ऑन टेस्ट ड्राइव द मोमेंट अ कार रीचेस 60 miles an hour द ओनली साउंड दैट यू कैन हियर कम्स फ्रॉम इलेक्ट्रिक क्लॉक. तो इमेजिन करो हम सब रोल्स रॉयस में बैठे हैं, कार की आवाज गायब हो जाती है, हवा की आवाज गायब हो जाती है. ओनली वन साउंड यू कैन हियर द इलेक्ट्रिक क्लॉक. वहीं पे ये कार बिक जाती है. When you see for yourself, things they change like something. And this is where we can beat the machines. What robots and AI will struggle with is the question such as so what and what if. So what and what if. Make meaning from the information you have gathered. खाली पढ़ना नहीं है. You have to make meaning from the information you have gathered. तो अलिफ में हम यही करवाते हैं. सबसे important, look for patterns. मैंने बता दिया. Be aware of biases. Sit on other side of argument. Seek to understand. And most important, make meaning from the information. अब ये थोड़ा सा आगे graduate level और competition exam के level का सुनिए. If you want a job in 21st century, you need to reinvent and reinterpret yourself. क्या कहते हैं इसको? Capacity to convert ideas and thoughts. ये लिख लीजिए पेज पे. Capacity to convert ideas and thoughts into commercially valuable assets. Capacity to convert ideas and thoughts into commercially valuable assets. फिर से सुनना. Capacity to convert ideas and thoughts. तो मैं तीन ideas देता हूँ, आपस में combine करके दिखा दो जरा मुझे. टेलीस्कोप, ठीक है, लिख लिया. टेलीस्कोप, सूटकेस एंड व्हील्स. बाय कंबाइनिंग दिस थ्री कैन यू सेटिस्फाई अ साइकोलॉजिकल और सोशल नीड ऑफ एवरीवन. टेलीस्कोप, व्हील एंड सूटकेस, इन तीनों को कंबाइन करके बताओ क्या बन सकता है. रीइन्वेंट, रीइंटरप्रेट, ये बनता है. देखो एंड दिस इज अ $1 trillion इंडस्ट्री. कैन यू सी चक्के हैं. और टेलीस्कोप से क्या इंस्पायर है पता है इसका? हैंडल. जैसे टेलीस्कोप छोटा होता है बड़ा होता है ना, वैसे हैंडल कैन गो इनसाइड एंड कम आउट. डू यू हैव दीज आइडियाज?
अगर है तो घबराने की जरूरत नहीं है, द कंपनी इज वेलकम. डू यू रीड योर सिलेबस लाइक दिस? कभी कोई किताब ऐसे पढ़ के देखी है, उसके आइडिया को यूज करके देखा है कहीं? इफ यस, कोई नहीं रोक सकता मेरे बच्चों, कोई नहीं रोक सकता. दिस ब्रिंग्स अस टू कंबाइन ऑल दीज थिंग्स इनटू अ बिग थिंग, मतलब सक्सेसफुल. ये वाली लाइन भी लिखना है आपको, सक्सेसफुल पीपल आर कॉन्स्टेंटली लुकिंग फॉर लेसंस दे कैन टेक एंड यूज एल्सवेयर. Successful people are constantly looking for lessons they can take and use elsewhere. कभी आपने ऐसा सोचा है? H2O formula है water का, इससे fuel बना सकते हो? Can you make a fuel by using H2O, the water? Yes. Two hydrogen atoms and one oxygen atom. Two hydrogen atoms को लेकर हम fuel बना सकते हैं and oxygen supports burning. Rocket में ये fuel use होता है. सक्सेसफुल पीपल, मैं बोल रहा हूँ, कोई और नहीं बताएगा ये बात. सक्सेसफुल पीपल आर कॉन्स्टेंटली लुकिंग फॉर लेसंस दे कैन टेक एंड यूज एल्सवेयर. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मशीन्स, ध्यान लगाओ मेरी तरफ, मशीन्स, मशीन्स दे आर फील्ड विथ अल्गोरिदम एंड डेटा एंड ह्यूमन बींग्स दे आर फील्ड विथ इंटेलिजेंस. मशीन्स का काम है डाटा और अल्गोरिदम, उनको उतना ही पता है जितना पता है, लेकिन हमारा काम कुछ और है बच्चों. वी हैव इंटेलिजेंस फील्ड हियर, प्लीज इंटेलिजेंस हटाकर उसमें डाटा मत लाइए. कीप इंटेलिजेंस इंटैक्ट, डेटा को प्रोसेस करिए. और एक बात बताऊं, सेकेंड डे जो वर्कशॉप का है ना, हाउ टू एनलाइटन मेमोरी, 120 मिनट्स में यही बताऊंगा, व्हेन वी प्रोसेस डेटा इन डिफरेंट वेज वो हमेशा के लिए कैसे याद हो जाता है. वी रिमेम्बर इट फॉर ऑलवेज, रिमेंबर इट फॉर ऑलवेज. दिस ब्रिंग्स अस टू, ये पिट क्रू है, आपने पिट क्रू देखा है कभी? हाथ उठाइए जरा, पिट क्रू देखा है? पिट क्रू क्या होता है? दे प्रिपेयर द कार फॉर नेक्स्ट लैप, उसका ऑयल चेंज करते हैं, उसमें फ्यूल डालते हैं, उसके टायर्स को चेंज करते हैं, जल्दी जल्दी करके दे मेक इट रेडी फॉर द नेक्स्ट लैप. इससे हॉस्पिटल का कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो पिट क्रू के आइडिया से? Can you solve some idea? Can you take some idea? अभी बताया ना कि successful people are constantly looking for lessons that they can use and apply somewhere. Do you know, London के एक hospital में ये problem था कि operation theatre से, 1960s की बात कर रहा हूँ, operation theatre से when patients were taken out, उनको ICU में shift करते करते वो मर जाते थे. So what they did, they asked the Ferrari's pit crew, और Ferrari के pit crew ने उनको एक stretcher बनाना सिखाया जिसपे ऑक्सीमीटर, ग्लूकोमीटर, वेंटिलेटर, ब्लड, सलाइन सब लगा हुआ था. और 3 सेकंड के अंदर ऑपरेशन थिएटर के बेड से उस स्ट्रेचर पे और उस स्ट्रेचर के बेड से फिर आईसीयू के बेड पे 30-30 सेकंड में पेशेंट ट्रांसफर हो गया. आज वो स्ट्रेचर दुनिया के हर हॉस्पिटल में यूज होता है. That is what the success is all about. Take a lesson from one industry, one category and apply it to another. इसे यूं कहते हैं, मल्टी टास्किंग करना सीखेंगे आज से. क्या सीखेंगे? मल्टी टास्किंग. वट इज मल्टी टास्किंग? यू इन योर फ्यूचर यू विल बी हैव टू टेक मैनी प्रोजेक्ट एंड यू हैव टू डू वेरियस रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज रादर देन हैविंग अ सिंगल जॉब. एक जॉब के बदले यू हैव टू डू मैनी जॉब्स. एंड वन ऑफ आवर फेवरेट पर्सनैलिटी एलन मस्क, दुनियावी पर्सनैलिटी, He is known for multitasking. आपको मालूम है इनके कंपनीज का नाम टेस्ला है. टेस्ला इज अ कार, इलेक्ट्रिक से चलती है, बैटरी से. और स्पेस एक्स है, विच टेक्स द पीपल टू नेक्स्ट प्लानेट. अब सुनना सबसे इंपॉर्टेंट लेसन जो आपको लिख के रखना है अपने टेबल के सामने. पेन चाह तैयार है? हियर इज द लेसन. द इलिटरेट ऑफ 21st century विल नॉट बी दोज हु कैन नॉट रीड एंड राइट. The illiterates of 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn and relearn. जो बार बार पढ़ नहीं, नया नहीं सीख सकते, they will be illiterates of 21st century. Those who cannot learn, unlearn and relearn. Universals सीखो, universals. Now what is universals? A person must be able to transfer skills
from one industry to another. You must be capable of identifying the skills that you can transfer from one industry to another. तो हमारा एक दोस्त है, वो बहुत अच्छा लॉयर था, पर वो कर नहीं पाया लॉयर्स में इतना. So now he has gone to advertisement agency. अब लॉयर जब इसी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी पहुंचा, इतना कमाने लगा, he started earning so much. तो एक दिन उसके साथ पूछा, भाई how is it possible that a lawyer can earn so much in advertisement? He said there are many universals from law, you can copy it in advertisement. हमने कहा जैसे का both are imaginative, lawyer is imaginative, marketing advertisement agency is imaginative, both use facts, emotions and persuasion. Lawyer भी use करता है, advertisement agency भी use करती है, facts, emotions and persuasion. Both work with their clients to get them what they want. Universal. Lawyer also gets their client what they want, and advertisement agency also get their clients what they want. So they both of them, they check sources, they are wary of first impressions, they are of good thinking, and these many qualities are there. So learning a quality which you can transfer from one industry to another is the education of 21st century. वरना जो मशीन्स दिखाई थी स्टार्टिंग में, दे आर गोइंग टू ऑटोमेट ऑल द प्रोसेस, दे आर गोइंग टू टेक योर जॉब एंड यू विल लैंड इन एन अनएम्प्लॉयमेंट क्यू. आई एम टेलिंग यू, इसे लिख लीजिए, द एबिलिटी टू क्रॉस पॉलिनेट एंड रिकॉग्नाइज यूनिवर्सल्स. द एबिलिटी टू क्रॉस पॉलिनेट यानी इस इंडस्ट्री, इस सब्जेक्ट, इस कैटेगरी से ली हुई चीज, कैन आई अप्लाई दैट इंडस्ट्री, दैट सब्जेक्ट, दैट कैटेगरी. If yes, the 21st century belongs to you, or rather 22nd century. What is innovation? Tom Freston se pucha tha, Viacom founders. Innovation is taking two things that already exist. Innovation is taking two things that already exist and putting them together in a new way. Usse naye tarike se lagana. Example hai, when we are standing on the road, we have our GPS in our mobile. When a taxi driver is parking his vehicle on the road, he has his GPS in his mobile. Uber ne kya kiya? He took two things that already existed, hamara GPS aur uska GPS, and he connected them together in a new way. And Uber has become a $1 trillion industry. Can you imagine? This is most important. Last thing, iske baad main aapko wo surprise dikhata hoon. Be broadly interested and prodigiously curious. हम पहला फाइल बनवाएंगे आपको वर्कशॉप में about your curiosity. Your curiosity needs to be cultivated. Example सबसे अच्छा Steve Jobs है. Steve Jobs के जो adopted father और mother थे, जिन्होंने उनको adopt किया था, they were very poor. और उनकी सारी savings चली जाती थी to get him in graduation course, और graduation course में Steve Jobs का मन नहीं लगता था. तो उन्होंने क्या किया, उस course में से drop out हुए, लेकिन campus नहीं छोड़ा. उन्होंने course छोड़ दिया, अपने माँ बाप से कहा, please आप अपनी savings मुझ पे खर्चा मत करिए, I will find something. और Steve Jobs वहाँ पर Persian calligraphy की classes होती थी, वहाँ बैठे रहते थे. वहाँ बैठे बैठे जब वो देखते तो उनको बहुत अच्छा लगता था. So he started developing fonts. The fonts we call as serif and sans serif. नाम सुना होगा आपने? Serif, sans serif, Times New Roman that we see in Windows and Macintosh. And that was a beginning of journey. And we all know, ये आदमी कहाँ गया फिर? Creativity के बलबूते. 2008 में Apple company was having more money than even the federal government of United States of America. इन्होंने अपनी क्रिएटिविटी को कल्टीवेट किया. बच्चों, यू नीड टू डू दैट. सबसे इंपॉर्टेंट, जो लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं, डी मेस्ट्राल है, he was an electrical engineer who used to go in the forest. तो फॉरेस्ट से वापस आते थे तो ये बर उनके पैंट में चिपके होते थे. दीज आर द बर्स. तो बर को निकाल के फेंकने के बजाय हिज क्यूरियोसिटी वॉज पिक्ड. उन्होंने उसको माइक्रोस्कोप में देखा तो बर्स के अंदर उनको एक हुक नजर आया. व्हाट ही डिड, ही कॉपीड दिस बर्स बाय यूजिंग अ सिंथेटिक मटेरियल एंड दैट वाज द फाउंडेशन ऑफ वेलक्रो कॉर्पोरेशन. और वेलक्रो ने क्या किया, इट सॉल्व्ड अ साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल नीड ऑफ पेरेंट्स. जितने बच्चों के शूज टाइट होते थे वो थोड़े ढीले हो गए, और जितनों के ढीले होते थे थोड़े टाइट हो गए. इट वॉज अ $100 million इंडस्ट्री. You need to cultivate your curiosity.
पढ़ने का ये तरीका है, ये सब साइंस है, हाउ डू वी डू इट। जेम्स कैमरून को हम जानते हैं, ये शूटिंग कर रहे थे टाइटैनिक के, तो टाइटैनिक के शूटिंग में पहली बार टाइटैनिक देखने, व्हेन ही वेंट इनसाइड द ओशियन टू सी द शिप रैक, नीचे जाते जाते ही गॉट एन आइडिया कि वाओ इट इज सो फैसिनेटिंग टू गो इन सम अदर वर्ल्ड। सो ही गॉट द आइडिया ऑफ अवतार व्हाइल व्हाइल व्हाट डू यू से शूटिंग फॉर टाइटैनिक, एंड बोथ ऑफ द मूवीज वर ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री। सो यू हैव टू कल्टिवेट योर क्यूरियोसिटी। सो दिस ब्रिंग्स मी टू अ वेरी इंपॉर्टेंट and very important end, and let me show you some very important cheezein jis pe we will end, and I will ask you then, Abdul Rahim bhai will make some announcement about a very beautiful workshop and how to get enrolled in that workshop. So here is the first very important thing that you need to do. Aapne promise kiya hai bahut sara mujhse, so फर्स्ट थिंग फ्रॉम टूडे, जितनी भी चीजें अभी तक बताई उसके बाद अलावा, यू विल हैव टू लर्न टू लव द प्रॉब्लम्स। प्रॉब्लम्स को लर्न करना लव करना सीखना पड़ेगा। लर्न टू लव द प्रॉब्लम्स, लर्न टू लव द प्रॉब्लम्स का मतलब क्या होता है? एक्टिवली सीक देम आउट, एक्टिवली सीक देम आउट। प्रॉब्लम्स पता है क्या होते हैं? वेयर द अपॉर्चुनिटीज हाइड, उसे प्रॉब्लम्स कहते हैं। प्रॉब्लम्स आर where opportunities hide, problems are springboard from which you can show your leadership to entire world. Problems are, if you have a problem solving technique, then it will elevate your status. And problems, they bring usefulness to your work. Remember, think in questions, not statements. Aaj se karna hai. While reading a book, you have to keep thinking in questions. Imagine kariye, you and I are standing near a river. Main aapse kehta hu, how are we going to cross the river? Bahut sare ideas aayenge. Sir, we can bring a raft. Sir, we can hold each other's hand. Sir, we can build a bridge. Sir, we can take a boat. How are we going to cross the river? Questions mein think kiya, endless possibilities nikal gayi. Lekin agar main yun kehta, let's build a bridge. This is a statement. Jaise hi statement kaha, it closed all of the other possibilities. So you have to think in questions so that more possibilities open, and stop thinking in statements. If a problem is complicated, it means it has some interconnected challenges. It means it will have many dimensions to its answer. It means we have to find answers, not an answer. From today, you will have to promise me, you will never find one answer to any problem. You will find answers. You will generate ideas. Ideas क्या होता है? आपने सुना होगा ना, an idea can change your life. Actually, a super refined and upgraded idea can change your life. Not the idea, super refined and upgraded idea. तो super refined and upgraded idea कैसे बनता है? Many ideas are produced and then we make a super idea out of it. जैसे prism. You might have seen prism. उसमें से sunlight को गुजारो तो beautiful color of rainbows मिलते हैं। इस beautiful color of rainbows में violet, indigo, blue, green, yellow, वैसे ही एक super idea में there are many ideas. और last चीज आज की, fail well. पूछा fail well क्या होता है? सर fail से तो डर लगता है। एक question और पूछता हूँ, what is the difference between a scientist and a common man? Common men, they fear failure. Scientists, they note their failure. Scientists na failure ko note karte hain. Next time they avoid such things. Jab alif mein aaoge, to we will make a file where we will make you a habit to note your failure so that next time you can avoid it. Jaise humko yaad hai, Thomas Edison ne jab bulb banaya tha to 1002 times wo fail hua tha. 1003rd time pe he got success in making the bulb. Einstein ne kaha tha, humko wo bhi yaad hai. What Einstein said? It's not that I am very intelligent. It's only that I stay longer with the problem. So you have to develop that attitude, bachcho, and
एजिलिटी, अडैप्टेबिलिटी, अडैप्ट करना सीखो. दिस सेंचुरी कैन नॉट डिफीट यू. इसलिए हम बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ आपके लिए लेके आए हैं. वी हैव अ वर्कशॉप. वर्कशॉप ये जो है ये सिर्फ सीरियस बच्चों के लिए है हु वॉन्ट टू चेंज द वे दे स्टडी. और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस वर्कशॉप में, वी विल ओनली टेक वेरी फ्यू वेरी डेडिकेटेड पीपल एट अ नॉमिनल फीस. ठीक है, इसकी सबसे खास बात जो रहेगी वर्कशॉप की ये रहेगी, वी विल टीच यू ब्यूटिफुली हाउ टू गेट इंटेलेक्ट अलॉन्ग विद द मार्क्स. एंड मार्क्स एंड इंटेलेक्ट के इस प्रोग्राम में सेम थिंग, द लिटरेट्स ऑफ 21st सेंचुरी विल नॉट बी दोज हु कैन नॉट रीड एंड राइट बट हु कैन नॉट लर्न एंड लर्न एंड रीलर्न. सो 6 की कंसेप्ट हैं, 2 बोनस क्लासेस भी हम प्लान कर रहे हैं इसमें, टोटल 8 क्लासेस करेंगे. वन स्किल वन डे. आज तो मैंने जल्दी जल्दी में सब बताया लेकिन हर स्किल के पीछे एक साइंस है एंड दैट साइंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो फर्स्ट डे, डे वन, हाउ टू अंडरस्टैंड बेटर. पूरा 120 मिनट्स हम इस बात में लगाएंगे कि अंडरस्टैंडिंग का साइंस क्या है, हाउ टू, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसमें वी विल शो यू हाउ टू रीड अ बुक. एक बुक को ऐसे कैसे पढ़े कि वो जिंदगी भर के लिए याद हो जाए एक बार में. द आर्ट ऑफ रीडिंग, understanding concepts, packaging and explaining your idea. This will be day one. Day two में और हफ्ते में सिर्फ दो दो दिन होगा ये प्रोग्राम, सैटरडे संडे. हम बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना चाहते आपका academic calendar. We only want to value add. How to learn faster? The secret science of memory, attention, connection and recall. कैसे बहुत सारा याद रखें, कैसे उसको beautifully reproduce करें, कैसे हर चीज हमें एक बार के पढ़ने से वो जिंदगी भर लिखना आ जाए. दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डू. थर्ड डे, हाउ टू डेवलप सेल्फ डिसिप्लिन. सबसे अच्छा इसमें जो टॉपिक होता है वो होता है हाउ टू अवॉइड प्रोकास्टिनेशन, चीजों को टालना कैसे बंद करें. लेट्स सरप्राइज आवर पेरेंट्स बिकॉज वी अंडरस्टैंड दिस इन दिस सेशन हाउ द फ्यूचर इज क्रिएटेड बाय व्हाट यू डू टुडे एंड नॉट फॉर व्हाट यू डू टुमारो. एंड नेक्स्ट इज critical thinking, thinking in questions, generating ideas, generating solutions, generating answers, not answer. This critical thinking capacity is going to be there. The skill of learning, analysis, creativity, solutions. Yes, session 4 rahega. Then abracadabra. This is a beautiful word using the power of words and communication. Isme hum communication pe workshop karenge. Without good words and the words nicely chosen, they rally communities, they elevate leaders, they build empires, they shift beliefs. You can build empire, you can build your followers. Ideas without influence are nothing but chose. So ideas ke saath influence kaise karein? How to garner support for ourselves? This is what we are going to do. Abracadabra. And the last will be the smart notes and neural diagrams. कैसे ऐसे नोट्स बनाए जो जिंदगी भर हमारे साथ रहे, कैसे ऐसे नोट्स बनाए कि हमें नीट और यूपीएससी की कोचिंग दोबारा ना करना पड़े, और स्कूल लर्निंग को हम ऐसा कैसा कर दें कि दिस बिकम सो ब्यूटिफुल. एंड देन द लास्ट वन,